दोस्तों क्या होगा अगर आपको एक सांप काट ले? ऐसे में आप कैसे पता लगाएंगे कि आपको जहरीले सांप ने काटा है या बिना जहर वाले सांप ने काटा है? आइए हम इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। जब भी आपको एक जहरीला सांप काटता है तो क्या लक्षण दिखाई पड़ते हैं? दोस्तों जब भी आपको एक जहरीला सांप काटता है तो कटे हुए स्थान पर 2 दांत के निशान दिखाई पड़ते हैं जो गहरे एवं व्यापक होते हैं, किंतु कुछ ऐसे भी सांप हैं जिनके निशान इतने प्रदर्शित नहीं होते। जब भी सांप जहरीला होता है तो दांतों के निशान के साथ उसी स्थान पर 20 से 30 मिनट के अंदर अत्यधिक तेज दर्द, सूजन और उस स्थान पर त्वचा नीली पड़ने लगती है और धीरे धीरे दोस्तों उल्टियां शुरू हो जाती है, दृष्टि धुंधली होने लगती है और व्यक्ति को चक्कर आता है और धीरे धीरे करके सभी अंग सून पड़ने लगते हैं। और जबकि जब भी आपको बिना जहर वाला सांप काटता है तो मामूली लक्षण दिखाई पड़ते हैं। दोस्तों